Hello kids, today we are going to learn 7th standard science subject 5th chapter food safety. So student, can you recall in the 6th standard you have learned about nutrition and diet? In that you know the different types of nutrition which is found in the foodstuff, like carbohydrate, fats, protein, vitamins, minerals, etc. And their sources also, if the deficiency of the minerals, so which type of disease you are faced in our body, you already learn about that. मतलब 6th standard में डिफरेंट टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशंस के बारे में पढ़ा है, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, प्रोटीन, मिनरल एंड विटामिन्स. अगर ये हमारे बॉडी में नहीं होगा तो कौन कौन से डिजीज होंगे, वो सब भी हमने स्टडी किया है. सो जस्ट लिटिल बिट यू हैव टू रिकॉल, जवार, वीट, बाजरा, राइस, सो दे आर ऑल फाउंड इन अ कार्बोहाइड्रेट. मीन्स द कार्बोहाइड्रेट न्यूट्रिशन ऑब्टेन फ्रॉम जवार, वीट, बाजरा. Bean and pulses, so from the bean and pulses, protein nutrition obtained. Oil and ghee, so from the oil and ghee, fats nutrition obtained. Fruits and vegetables, these are the mineral and vitamins. So carbohydrate function is that jawar, wheat, bajra, rice. From these we get the carbohydrate nutrition. So function of the carbohydrate is to fulfill the need of energy. Bean and pulses means protein. We get the protein from beans and pulses. So the function is that the purpose of the growth and repairing the wear and tear of the body and other life process. Oil and ghee. So from oil and ghee, that is a fatty substance, we get the fat from this substance, and the function is to produce the heat in our body. Fruits and vegetables, so fruit and vegetable are the vitamins and minerals, and they improve the body resistant to disease and for the other life process of the body. So all constituent of foods, carbohydrate, fats, protein, vitamin, minerals, fiber and water are necessary for the proper growth of the body. We get these nutrients from the food material like wheat, jawar, pulses, rice, vegetable, fruits, etc. However, what will happen if these food materials are infested by the insect or spoiled in any way? Means we get a different types of nutrition from the food stuff like carbohydrate, fats, protein, vitamins, mineral, fibers and water, and these are all the nutrients are very useful or necessary for the proper growth of the body. Means hame food stuff se kya mil raha hai, carbohydrate, fats, protein, vitamins, mineral, fiber, aur wo hamare body ke liye bahut zyada zaruri hai. Kyon zaruri hai? Kyunki usse hamara kya hoga, growth hoga. So for the growth of the body, we need carbohydrate, fats, protein, vitamins, mineral, fiber and water. So we get all this nutrition from the food material. यह सब हमें कहाँ से मिलेगा nutrition? Food से, खाना से. So like wheat, jawar, bajra, pulses, rice, vegetable, fruits, these are all from all of this food material we get the nutrition. So if द फूड मटेरियल इन्फेस्ट मतलब किसी भी इंसेक्ट की वजह से उसमें इन्फेक्शन हो सकता है या ख़राब हो सकते हैं, स्पॉइल हो सकता है. तो इंसेक्ट वगैरह की वजह से कैसे, जैसे कि कभी कभी खुले में खाना वगैरह रख देते हैं जिसके ऊपर मक्खी आती है, तो मक्खी कहीं कहीं किसी डंपिंग जोन से आया है या कचड़े में से आया है, तो वो कचरा उस खाने में जा सकता है या लग सकता है. लाइक मस्क्यूटो है, मच्छर वगैरह हैं, तो वो किसी इलनेस पर्सन के बॉडी से
ब्लड इंजेक्ट करके आया है या फिर खाने पे बैठ गया है, तो उसके वजह से भी खाना खराब हो सकता है। सो यहाँ पे ये है, हाउ व्हाट विल हैपन इफ द फूड मटेरियल आर इन्फेस्टेड बाय द इंसेक्ट आर स्पॉइल इन एनी वे, या किसी भी तरीके से खाना खराब हो गया तो क्या हो सकता है। सो फूड स्पॉइलेज, ऑब्जर्व एंड डिस्कस। सो एज यू कैन सी द डिफरेंट टाइप्स ऑफ इमेजेस, ऑब्जर्व केयरफुली वॉट यू कैन सी इन दिस इमेज। सो फर्स्ट ए इमेज, ए इमेज में क्या दिख रहा है कि फूड मटेरियल रखा हुआ है और उसे गेहूँ वगैरह रखा हुआ है, मीट रखा हुआ है और उसे क्या खा रहा है, माउस खा रहा है, चूहा खा रहा है। तो चूहा कहीं से भी आ सकते हैं, गटर वगैरह से, बाहर से, कहीं से भी आ सकते हैं गंद, और यहाँ पे आके गंदगी फैला सकते हैं। तो उसके वजह से फूड स्पॉइल हो सकता है, ख़राब हो सकता है। इन्फेक्शनियस मतलब इन्फेस्ट मतलब इन्फेक्शनियस, इन्फेक्शंस फैल सकते हैं। सेकेंड बी वाले इमेज में क्या है, सामने रोड पे ओपनली खाने वाली चीज़ें रखी हुई हैं, जिससे एयर में भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं, तो उसके ऊपर खुले में मक्खी वगैरह उड़ रही है तो वो जाकर बैठ सकती है, जिसकी वजह से वहाँ पे भी इन्फेक्शन्स फैल सकते हैं, स्प्रेड हो सकता है, स्पॉइल हो सकता है खाना। थर्ड इमेज में सी में एक शॉपकीपर, एक लेडी है जो वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स को सेल कर रही है, तो बट उसके यहाँ पे आसपास बहुत सारे कचरा फेंका हुआ है, इसके वजह से भी इन्फेक्शन स्प्रेड हो सकता है। और लास्ट फोर्थ, रोड पे कचरा फेंका हुआ है, वहाँ पे बहुत सारी मक्खियाँ, चींटियाँ ये सब लगी हुई हैं, जिसके वजह से आसपास के जो शॉप्स वगैरह हैं वहाँ पे भी इन्फेक्शन स्प्रेड होने के चांसेस ज़्यादा हैं। ये सारे रीज़न हैं फूड को स्पॉइल करने के, ख़राब करने के, स्पॉइल मतलब ख़राब करना, तो फूड को स्पॉइल करने के ये सारे रीजन्स हैं। सो फैक्टर रिस्पॉन्सिबल फॉर फूड स्पॉइलेज, सो कौन कौन से फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं फूड को ख़राब करने के लिए। सो समटाइम्स फ्रूट और देयर स्किन टर्न ब्लैक, समटाइम्स फूड स्टफ गिव आउट अ फाउल और बैड ऑर्डर, सच ए फूड स्टफ आर नॉट सुटेबल फॉर अस टू ईट। मतलब कभी कभी किसी किसी फ्रूट्स के जो स्किन्स होते हैं वो ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो जाते हैं, जैसे कि देखा होगा बनाना वगैरह येल्लो रहता है, पर बहुत ज़्यादा दिन तक वैसे ही रख दोगे तो ब्लैक कलर में होने लगता है, कोई भी फ्रूट्स है तो जब अगर वो ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो रहा है मतलब वो ख़राब हो चुका है। सो स्किन टर्न ब्लैक, सम फूड स्टफ गिव आउट अ फाउल और बैड ऑर्डर, कुछ कुछ किसी किसी फूड स्टफ से बहुत ख़राब स्मेल आ रहा है, मतलब वो भी ख़राब हो चुका है। तो ये सारे फूड स्टफ जो है ख़राब हो गए वो खाने लायक नहीं रहते। तो समटाइम्स नेचुरली अवेलेबल फूड मटेरियल आर स्पॉइल्ड बाय अ रॉन्ग हैंडलिंग एज वेन दे आर ओवर कुक्ड और इम्प्रॉपरली स्टोर, स्टे इन अ डैम्प प्लेस। इन सच अ केस द क्वालिटी ऑफ फूड मटेरियल डिटर्स द मे ऑल्सो बी अ स्पॉइल ड्यूरिंग अ ट्रांसपोर्टेशन। कैन यू गिव अ मोर सच एग्जाम्पल ऑफ अ फूड स्पॉइलेज। सो ट्रांसपोर्ट के सराय बहुत ज़्यादा खाना पकाने की वजह से भी ख़राब हो सकता है, इनप्रॉपर स्टोर करने की वजह से भी, अगर प्रॉपरली हमने स्टोर करके नहीं रखा, अच्छे से नहीं रखा है, टाइटली एयर टाइट कंटेनर में पैक करके नहीं रखा है तो भी ख़राब होने के चांसेस हैं। प्रॉपर ट्रांसपोर्ट नहीं हुआ, ऐसे ही उठा उठा के ट्रक में फेंक दिया है फ्रूट्स वगैरह वेजिटेबल्स को, सो वो कस्टमर तक आते आते क्या होगा, ख़राब हो जाएगा, ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। तो अनप्रॉपर हैंडलिंग, अनप्रॉपर इनप्रॉपर स्टोरेज, डैम्प प्लेसेस, ये सारी जगह इसके वजह से फूड मटेरियल की क्वालिटी लो हो जाती है और फूड स्पॉइल होने के चांसेस होते हैं। द फूड स्टफ वी कंज्यूम वेदर ऑफ एनिमल आर प्लांट सोर्स मस्ट बी ऑफ बेस्ट क्वालिटी, अदरवाइज वी मे फॉल प्रे टू डिजीज आर इलनेस। फूड इज सेट टू बी ए स्पॉइल इफ देयर इज अ चेंज इन अ कलर, ऑर्डर, टेक्स्चर, क्वालिटी, टेस्ट एंड देयर इज अ लॉस ऑफ न्यूट्रिशन कंटेंट्स। अगर ख़राब फूड है और हम उसे खाते हैं तो हमें डिजीज और इलनेस हो सकता है। और फूड ख़राब हो गया है ये हम कब कहते हैं, कैसे कह सकते हैं फूड ख़राब हो गया है, जब उसका कलर चेंज हो गया हो, उसमें ऑर्डर स्मेल खराब स्मेल
ख़राब आ रहा है, टेक्सचर चेंज हो गया है, क्वालिटी ख़राब हो गई है, टेस्ट नहीं है प्रॉपर, और उसमें तो उसमें की जो भी न्यूट्रिशंस हैं, लाइक अगर कोई फ्रूट्स है, ऑरेंज है फ्रूट, उसमें विटामिन सी होता है, अगर उसका टेक्सचर ख़राब हो गया, उसमें से स्मेल आ रहा है ख़राब, कलर चेंज हो गया है, टेस्ट नहीं प्रॉपर है, तो उसमें के जो न्यूट्रिशंस है वो ख़त्म हो गए हैं, मतलब वो खाने के लायक नहीं है फूड, वो क्या है फ्रूट्स क्या हो गया, स्पॉइल हो गया है, ख़राब हो गया है। सो फूड स्पॉइल हो गया वो हम कब और कैसे कह सकते हैं, जब उसका कलर चेंज हो गया हो, स्मेल चेंज हो गया हो, मतलब कलर ऑर्डर मतलब स्मेल, सो कलर चेंज हो गया है, ऑर्डर चेंज हो गया है, मतलब स्मेल चेंज हो गया है, टेक्स्चर अलग हो गया है, क्वालिटी चेंज हो गई है, टेस्ट नहीं है प्रॉपर, टेस्ट चेंज हो गया है, और तो हम कह सकते हैं कि उसमें न्यूट्रिशंस कंटेंट भी नहीं होगा और फूड ख़राब हो गया है। सो फूड इज़ सेड टू बी अ स्पॉइल इफ देयर इज़ अ चेंजेस इन द कलर ऑर्डर टेक्सचर क्वालिटी टेस्ट एंड देयर इज़ अ लॉस ऑफ न्यूट्रिशन कंटेंट। ऑब्जर्व एंड डिस्कस एज यू कैन सी द इमेज ऑफ वड़ा पाव एंड पानी पूरी। सो ऑन अ डे आउट विथ आवर फ्रेंड्स और फैमिली वी इंजॉय अ माउथ वाटरिंग डिजेज लाइक अ पानी पूरी, सेव पूरी, पाव भाजी, वड़ा पाव, पिज्ज़ा, बर्गर, बट हैव यू एवर गिवन अ थॉट टू हाउ आर वेयर दे वेयर अ मेड वेयर दे डिस्प्लेस एंड सर्व हाइजीनिकली, वॉट वॉज द सोर्स ऑफ द वाटर यूज फॉर प्रिपेयरिंग देम, डिस्कस ऑल दिस मैटर विथ योर साइंस टीचर। मीन्स ये सब देखते वड़ा पाव, पिज्ज़ा, बर्गर, पानी पूरी, सेव पूरी, चाइनीज़, चाइनीज़ ब्रेड, ये सारी चीज़ें देखते ही हमारे मुँह में तुरंत पानी आने लगता है, पर कभी ये सोचा है कि वो कैसे बना है, कौन सा पानी यूज़ करके बना है, कौन सा मटेरियल यूज़ करके बना हुआ है? नहीं, सिर्फ हम डायरेक्टली खाने लगते हैं, देख के मुँह में पानी आ गया, खाना है, ऐसी फीलिंग आती है। पर कभी अगर ये सोचोगे कि ये बनता कैसे है, किस तरीके से बनाया है, क्योंकि इतनी सारी पब्लिक खाती है, तो इतना ज़्यादा वो हाइजीनिक मतलब बहुत अच्छा साफ़ सुथरे जगह में बनाया है या नहीं बनाया है, ये सारी कभी चीज़ें सोची हैं? जो वड़ा पाव फ्राई करते हैं तो वो ऑयल रोज़ चेंज करते हैं या नहीं, कभी ये सोचा है? नहीं, मोस्टली हो सकता है ऑयल वो चेंज नहीं करते हैं, वो उसी ऑयल में कंटिन्यू बनाते रहते, तो ऑयल क्या हो गया रहता है, रेंसाइड हो गया रहता है। क्यों? क्योंकि हम जिस कढ़ाई में वो बना रहे हैं और वो ऑयल बार बार यूज़ कर रहे हैं, तो कुछ तो रस्ट ऑक्सीजन है एयर में, तो उसके वजह से उसमें थोड़ा तो रस्ट लगता होगा, ऑक्सीडाइजिंग हो जाता है वो ऑयल, थोड़ा पॉइजनस हो जाता है कभी कभी, इसलिए बाहर का खाने से हमें फूड पॉइजन हो जाता है। ये फूड पॉइजन होने का कारण क्या है कि वो बार बार सेम ऑयल रिपीट करते हैं, प्रॉपर वाटर नहीं यूज़ करते हैं, ये सारे रीजंस है फूड पॉइजन होने के। ऑब्जर्व विच फ्रूट इन द पिक्चर अपीयर टू बी अ गुड टू ईट एंड व्हाई। So as you can see the image of the fruit, various kinds of changes occur in a food material. For example, a fruit turn black or change taste, meat become a sour or peanut become a rancid. All these changes occur due to the factor within the food material. Often food grain etc produced in a farm are damaged due to the various reason like the improper handling, improper storage, improper transportation etc. Some food stuff like meat and meal are either acid or alkaline. They may get spoiled due to the chemical reaction on contact with the metal. Sometimes food stuff may be spoiled due to the contamination by the microorganism or insect from the surrounding air, water or soil. You can give some other example of factor that cause the spoil of the food. So food spoil होने के बहुत सारे reasons हैं, जैसे कि fruits का color black color में change हो गया है, taste अलग आ रहा है, meat
का टेस्ट सॉर आ रहा है, कड़वा आ रहा है। पी बिकम रेनसाइड, मतलब पी नट्स जो है सिंगन वगैरह हैं वो रेनसाइड हो गया है बिकॉज ऑफ ऑक्सीडाइजेशन। सो इस सब के पीछे रीज़न क्या है? सो कभी कभी फूड ग्रेन्स जो प्रोड्यूस होते हैं फार्म में वो डैमेज हो जाते हैं, बहुत अलग अलग रीज़न से डैमेज होते हैं, जैसे कि इम्प्रॉपर हैंडलिंग, प्रॉपरली हमने अगर हैंडलिंग नहीं किया, प्रॉपर सीड नहीं डाला है, प्रॉपर सो थ्रेसिंग नहीं किया, कटाई नहीं किया है, तो वहाँ पे भी फूड स्पॉइल होते हैं। प्रॉपर इन हैंडलिंग, ओपनली हमने रख दिया है तो इंसेक्ट्स वगैरह की वजह से ख़राब होने लगते हैं। तो प्रॉपर इन हैंडलिंग, इन प्रॉपर स्टोरेज, अच्छे से एयर टाइट कंटेनर में उन्होंने स्टोर करके अगर नहीं रखा है, ओपनली ऐसे रख दिया है तो कभी कभी उसमें फंगस लग जाते हैं फूड्स वगैरह में। सो इम्प्रॉपर हैंडलिंग, इम्प्रॉपर स्टोरेज, इम्प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन, प्रॉपरली ट्रांसपोर्टेशन नहीं किया, ट्रांसपोर्ट नहीं किया अगर फ्रूट्स वगैरह को। कभी कभी मार्केट में देखा होगा कि फ्रूट्स जो आते हैं वो दबे हुए रहते हैं, दबे हुए रहते हैं तो हम उससे जब कट करते हैं तो वो ख़राब निकलता है। सो क्यों प्रॉपरली ट्रांसपोर्ट नहीं किया है, हैंडल नहीं किया है प्रॉपर, इसकी वजह से ख़राब होते हैं। सो इम्प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन एक्सेट्रा सम फूड स्टफ लाइक मीट एंड मिल्क, मीट एंड मिल्क एसिडिक और अल्कलाइन हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि किसी मेटल के बर्तन में रखने की वजह से वो ख़राब होते हैं। अगर मिल्क को कॉपर के बर्तन में रखोगे तो वो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि कॉपर एंड मिल्क के रिएक्शंस की वजह से, सम केमिकल रिएक्शंस, बिकॉज ऑफ सम केमिकल रिएक्शन सम ऑफ द फूड आर स्पॉइल्ड लाइक मीट एंड मिल्क, इट मी आइदर एसिडिक और अल्कलाइन। वाई? बिकॉज ऑफ द केमिकल रिएक्शन और कॉन्टैक्ट विद द मेटल, मेटल के कॉन्टैक्ट में आने की वजह से ये कभी कभी ख़राब हो सकते हैं। सो फूड स्टफ मे बी स्पॉइल ड्यू टू द कंटेमिनेशन बाय माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कॉन्टैक्ट में आने की वजह से भी फूड स्टफ ख़राब हो सकते हैं, जैसे कि एयर, वाटर और सॉइल में। फूड वेस्टेज, कैन यू टेल हाउ एंड वेयर इज़ फूड वेस्टेज? फूड वेस्टेज कहाँ कहाँ हो सकते हैं? तो मोस्टली शादी वगैरह में, भंडारा वगैरह में फूड वेस्टेज होता है, सब भर भर के ले लेते हैं पर खाते नहीं है, वैसे ही फेंक देते हैं, तो ये सब फूड वेस्टेज है। सो विद द हेल्प ऑफ द साइंस टेक्नोलॉजी, इंडिया हैज़ शोन द ग्रेट प्रोग्रेस इन द प्रोडक्शन ऑफ वेरियस फूड स्टफ लाइक द सीरियल्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल, फिश एज वेल एज मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट। इवन सो मेनी पीपल इन आवर कंट्री एंड ओवर ऑल द वर्ल्ड फेस द प्रॉब्लम ऑफ हंगर, मेनी डोंट गेट इवन वन मील ऑफ अ डे, हेंस इट इज़ आवर ड्यूटी टू प्रिवेंट वेस्टेज ऑफ फूड वेन एवर इट्स टेक प्लेस। मीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वजह से हमारे यहाँ पर फूड प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा अच्छे से हो रहा है, और फ्रूट्स वेजिटेबल्स बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है, मिल्क मिल्क प्रोडक्ट हो रहा है। बट कुछ ऐसी भी कंट्रियाँ हैं जहाँ पर एक टाइम का खाना भी नहीं मिल रहा है। तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारा ड्यूटी है कि हम फूड को वेस्ट ना करें। सो फूड वेस्टेज कितने टाइप्स के होते हैं? दो। फूड वेस्टेज कितने टाइप के हैं? हाउ मेनी टाइप्स ऑफ फूड वेस्टेज? सो देर आर टू टाइप्स, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव मतलब मात्रात्मक, मतलब कितना फूड वेस्टेज हो रहा है। क्वालिटेटिव मतलब उसकी क्वालिटी कैसे डिक्रीज हो रही है। क्वांटिटी मतलब कितना, क्वालिटी मतलब उसकी क्वालिटी मतलब गुड, मतलब अच्छा है बुरा है, कैसे है फूड, किस तरीके से ख़राब हो रहा है वो। सो क्वांटिटेटिव वेस्टेज ऑफ फूड, रॉन्ग मेथड ऑफ फार्मिंग लाइक हैंड सोइंग ऑफ सीड, इन एडिक्वेट थ्रेसिंग, इन प्रॉपर स्टोरेज एंड रॉन्ग मेथड ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन आर सम रीज़न फॉर अ क्वांटिटेटिव वेस्टेज ऑफ फूड। बिसाइड मच फूड इज वेस्ट एज अ रिजल्ट ऑफ अ कस्टम ऑफ ऑफरिंग एंड सर्विंग टू मच फूड इज गेस्ट एट द ट्रेडिशनल फीस्ट और बैंकवेट हैड इज नॉट बीन वेस्ट ऑल वेस्ट ऑल दिस फूड कुड हैव मीट द नीड ऑफ एनी अदर्स। मीन्स रॉन्ग मेथड ऑफ फार्मिंग खेती करने के रॉन्ग मेथड से भी होता है फूड का वेस्टेज, मतलब प्रॉपरली सो नहीं करते हम लोग, खेत में नहीं डालते, प्रॉपर कटिंग नहीं करते हैं, स्टोर प्रॉपरली नहीं कर सकते,
और डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर नहीं होता है तो उसमें है उसमें फूड वेस्टेज हो सकता है। शादी वगैरह में, पार्टी वगैरह में जो नॉर्मल जो फूड सर्व करते हैं तो उस टाइम पे सब बहुत ज़्यादा ज़्यादा फूड सर्व कर देते हैं और खाते नहीं है, वेस्ट हो जाता है, ये सारे रीज़न है। तो क्वांटिटेटिव फूड मतलब कि बहुत ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी में प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूशन नहीं कर पाते हैं जिसकी वजह से फूड वेस्टेज होता है, तो वो क्या हो गया क्वांटिटेटिव वेस्टेज। अब क्वालिटेटिव, क्वालिटेटिव मतलब ज़्यादा अच्छे से पका नहीं होगा, ओवर कुक हो गया है, साफ करते टाइम पे वेजिटेबल्स धोते टाइम पे उसके विटामिन मिनरल्स वाटर के साथ मिक्स हो जा रहे हैं और बह जा रहे हैं, प्रॉपर कटिंग नहीं हो रही है, कटिंग हो रही है तो वॉश करते टाइम पे कुछ वैसे ही बह जा रहा है, सो वो क्वालिटी है। ओवर कुक होने की वजह से फूड के जो न्यूट्रिशंस है वो ख़त्म हो जा रहे हैं, वेजिटेबल्स को कट करके धोने में जो उसके विटामिन एंड मिनरल्स हैं वो भी खराब, वो भी ख़त्म हो जा रहे हैं, ख़राब हो जा रहे हैं, बह जा रहे हैं पानी के साथ, प्रॉपर विटामिन एंड मिनरल्स नहीं मिल रहा है। सो ये क्वालिटेटिव हुआ मतलब क्वालिटी कम हो जा रही है। सो यूजिंग अ रॉन्ग मेथड ऑफ प्रोटेक्टिंग अ फूड, एक्सेसिव यूज ऑफ फूड प्रिजर्वेटिव, बहुत ज़्यादा फूड प्रिजर्वेटिव यूज़ करने की वजह से भी उस फूड की क्वालिटी कम हो जाती है। ओवर कुकिंग, ओवर कुकिंग मतलब बहुत ज़्यादा पकाएंगे तो भी उसकी विटामिन मिनरल्स जो न्यूट्रिशन से वो कम हो जाते हैं, मतलब क्वालिटी कम होती है। क्वालिटेटिव मतलब क्वालिटी कम होना, क्वांटिटिव मतलब बहुत ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी में फूड का वेस्ट करना। सो ओवर कुकिंग, वॉशिंग द वेजिटेबल आफ्टर कटिंग देम, मिस हैंडलिंग ऑफ फ्रूट्स लाइक ग्रेप्स एंड मैंगो, मिस कैलकुलेशन ऑफ द टाइम रिक्वायरमेंट टू ट्रांसपोर्ट फूड फ्रॉम प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर आर द सम ऑफ द कॉजेज ऑफ क्वालिटेटिव वेस्टेज ऑफ फूड। मीन्स मिस कैलकुलेशन ऑफ द टाइम रिक्वायर टू ट्रांसपोर्ट फूड फ्रॉम प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर, प्रोड्यूसर मतलब जो खेती करने वाला किसान है उसका जो टाइम कैलकुलेशन, अगर वो सही समय पे प्लग करके मतलब फ्रूट्स को तोड़ के निकाल के प्रॉपरली सेल नहीं कर सकता, ट्रांसपोर्ट नहीं कर रहा है तो कंज्यूमर तक आने तक वो फ्रूट्स ख़राब हो जाएंगे। जैसे कि अगर थोड़ा सा कच्चा ही है फ्रूट्स, उस पता है कि वो 3-4 दिन में पक जाएगा वो, सो वो 1 हफ्ते पहले ही उसे तोड़ ले, तोड़ के वो ट्रांसपोर्ट करे तो प्रॉपरली ट्रांसपोर्ट करे, ऐसा नहीं कि उठा उठा के फेंक दे तो उस दब जाए, वो दबने की वजह से वो ख़राब हो जाए और स्पॉइल हो जाए। सो प्रॉपरली हैंडलिंग करके ट्रांसपोर्ट करे तो कस्टमर तक पहुँचते पहुँचते उसे 3-4 दिन लग जाएंगे तो वो पक जाएगा, तब तक रिफाइन हो जाएगा। अगर एकदम पका हुआ मटेरियल अगर सेल कर रहे हैं तो कस्टमर तक पहुँचते पहुँचते वो क्या होगा, सड़ जाएगा, स्पॉइल हो जाएगा। सो प्रॉपर टाइम कैलकुलेशन मतलब वो फार्मर को, प्रोड्यूसर जो है फार्मर है उससे वो टाइम कैलकुलेशन होना चाहिए कि आज मैं अगर ये फ्रूट्स को तोड़ता हूँ, वेजिटेबल्स को तोड़ता हूँ तो कस्टमर तक वो पहुँचने तक वो फ्रेश ही रहेगा, ख़राब नहीं होगा। सो जिसके वजह से उसकी क्वालिटी कम नहीं होगी। अगर यहाँ पे मिस कैलकुलेशन हुआ दैट मीन्स उस फ्रूट्स की, वेजिटेबल्स की क्वालिटी क्या हो गई है, कम हो गई है, क्योंकि ख़राब स्पॉइल मटेरियल कंज्यूमर तक पहुँचेगा। स्पॉइल मटेरियल अगर कंज्यूमर तक पहुँचेगा तो मतलब वो यूटेबल नहीं है, खा नहीं सकते, तो दैट मीन्स क्वालिटी कम हो गई है। आई होप यू आर ऑल अंडरस्टैंड क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव वेस्टेज ऑफ फूड। क्वांटिटेटिव मतलब कितना और क्वालिटेटिव मतलब उसकी क्वालिटी अच्छी है या नहीं, क्वालिटी में कैसे कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है, कैसे नहीं करना चाहिए क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़, उसके बारे में बताया गया। ओवर कुक ना हो, ओवर कुकिंग की वजह से क्वालिटी ख़राब होती है, क्वालिटी वेस्टेज ऑफ फूड, क्वालिटी ख़राब होती है, वेजिटेबल्स को कट करने के बाद धोते हैं उसके वजह से ख़राब होती है, मिस हैंडलिंग की वजह से होता है, मिस कैलकुलेशन की वजह से होता है प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर तक पहुँच फूड को पहुँचने में, ये सारे क्वालिटेटिव वेस्टेज ऑफ फूड हैं। नाउ व्हाट कैन यू डू टू प्रिवेंट फूड वेस्टेज एंड स्पॉइलेज, तो हम क्या कर सकते हैं फूड वेस्टेज एंड स्पॉइल्स को, फूड वेस्टेज एंड स्पॉइल ख़राब होने से बचाने के लिए हम क्या कर सकते हैं।
सो सर्व द योर सेल्फ ओनली एज मच एज यू कैन ईट, उतना ही फूड लो, उतना ही खाना लो जितना हम खा सकते हैं. अवॉइड ओवर कुकिंग फूड, अवॉइड थ्रोइंग अवे लेफ्ट ओवर फूड, री यूज इट इन ए प्रॉपर वे, बाय ओनली एज मच ग्रेन वेजिटेबल फ्रूट्स मिल्क एक्सेट्रा एज यू नीड, अवॉइड द टेम्पटेशन टू मेक द एक्सेसिव परचेज, स्टोर ग्रेन अदर प्रिसिबल फूड स्टफ लाइक द वेजिटेबल फ्रूट्स मिल्क एक्सेट्रा यूजिंग अ प्रॉपर मेथड, चेक द एक्सपायरी डेट ऑफ द बॉटल कैन पैक फूड एंड यूज विद इन दैट टाइम, ईट ऑल द फूड दैट यू हैव सर्व योर सेल्फ. खुद से फूड अपना सर्व करो, जितना चाहिए उतना खाओ, जितना चाहिए उतना ही सर्व करो, उतना ही लो, बहुत ज़्यादा मत पकाओ. बहुत ज़्यादा पकाने से क्या होगा, ओवर कुक करने से क्या होगा, उसकी क्वालिटी कम हो जाएगी. तो क्वालिटी वेस्टेज ऑफ फूड होगा. अवॉइड थ्रोइंग अवे, फूड फेंकना वो अवॉइड करो. फूड बचा हुआ हम उसे रीयूज़ कर सकते हैं, वो वे यूज़ करो, रीयूज़ करने का वे यूज़ करो. किसी नीडी पर्सन को दे दो, उतना ही खरीदो जितना ज़रूरत है. ज़्यादा खरीद के रखने से कभी कभी वो स्टोर करके रखने के इनप्रॉपरली स्टोर की वजह से भी ख़राब हो सकता है. तो जितना चाहिए उतना ही परचेस करो, ज़्यादा परचेस करने की ज़रूरत नहीं है. कभी कभी बहुत ज़्यादा, बहुत लोग हैं जो ज़्यादा परचेस करके रख लेते हैं और वो ख़राब हो जाता है. सो स्टोर ग्रेन एंड अदर प्रिसेबल फूड स्टफ लाइक वेजिटेबल फ्रूट्स मिल्क एक्सेट्रा यूजिंग अ प्रॉपर मेथड. वेजिटेबल फ्रूट्स ये सब भी प्रॉपरली हैंडल करो. एक्सपायरी डेट चेक करके लेना है, बॉटल कैन वगैरह जो भी पैक्ड फूड है उनके एक्सपायरी डेट खुद चेक करके लेना है, और एक्सपायरी डेट ख़त्म होने के पहले ही उसे यूज़ कर लेना है. और जितना भी फूड हमने लिया है, सर्व किया है खुद से, उतना फूड खाना है, ख़त्म करना है, फेंकना नहीं है. तो उसके थ्रू हम फूड स्पॉइल एंड फूड वेस्टेज को बचा सकते हैं, सेव कर सकते हैं. सो ऑन विच डेट वी सेलिब्रेट द वर्ल्ड फूड डे एंड वाई? सो 16th अक्टूबर वी सेलिब्रेट वर्ल्ड फूड डे एंड टू वर्क टूवर्ड्स फूड सिक्योरिटी एंड अवॉइड द फूड वेस्टेज. सो उस दिन हम सबको अवेयर कराते हैं फूड सिक्योरिटी एंड फूड वेस्टेज के बारे में. अवॉइड द फूड वेस्टेज, हम किस तरीके से फूड वेस्टेज को अवॉइड कर सकते हैं और उसकी सिक्योरिटी के बारे में बताते हैं. कब? 16th अक्टूबर. सो 16th अक्टूबर वी सेलिब्रेट वर्ल्ड फूड डे टू वर्क टूवर्ड्स द फूड सिक्योरिटी एंड अवॉइड फूड वेस्टेज. सो इन द एग्ज़ाम मोस्टली डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन में आस्क लाइक हाउ मेनी टाइप्स ऑफ फूड्स वेस्टेज, हाउ मेनी टाइप्स ऑफ फूड वेस्टेज. सो क्वालिटेटिव एंड क्वान्टिटेटिव, और विच डेट वी सेलिब्रेट वर्ल्ड फूड डे. सो 16th अक्टूबर वी सेलिब्रेट वर्ल्ड फूड डे. राइट द रीज़न ऑफ स्पॉइल ऑफ फूड स्पॉइल, तो उसके रीज़न लिखना है. इन प्रॉपर हैंडलिंग, ट्रांसपोर्ट मिसकैलकुलेशन एक्सेट्रा, दिस आर ऑल मोस्टली सेम पॉइंट्स रिपीट होते हैं. सो ओवरऑल समरी याद रखो, विदाउट न्यूट्रिशन आवर बॉडी के नॉट वर्क. सो बॉडी नीड अ न्यूट्रिशन लाइक कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, पल्सेस, विटामिन, मिनरल्स फॉर द ग्रोथ ऑफ द बॉडी. सो वो कहाँ से मिलेगा हमें? फूड से. सो फूड ख़राब ना हो, फूड को हम बचा के कैसे रख सकते हैं, फूड ख़राब किस वजह से होता है वो लिखना है, फूड को हम सेव कैसे कर सकते हैं वो उसके बारे में बताना है, फूड कितने तरीके से वेस्ट होता है, कौन कौन से टाइप की वजह से वेस्ट होता है, दो टाइप की वजह से वेस्ट होता है, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव. सो वो क्या है उसके बारे में लिखो. फिर उसके बाद हम फूड वेस्टेज और स्पॉइल होने से कैसे बचा सकते हैं उसके ये पॉइंट्स लिख लो. सर जितना चाहिए उतना ही खाना है, बहुत ज़्यादा एक्सेसिव अमाउंट में परचेस करके नहीं रखना है, रीयूज़ करना है प्रॉपर वे से, ओवर कुक नहीं करना है, एक्सपायरी डेट चेक करके लेना है फूड को, और किस दिन हम वर्ल्ड फूड डे सेलिब्रेट करते हैं वो. तो ओवरऑल ये पार्ट वन में हमने स्टडी किया. इन पार्ट टू वी विल नेक्स्ट टॉपिक इन पार्ट टू.